तो दोस्तों, अगर आपके पास एक रेडमी कंपनी का स्मार्टफोन है, रेडमी कंपनी के स्मार्टफोन में अगर आप लोग व्हाट्सएप पर किसी को वीडियो कॉल करने के बाद अगर आगे वाली पर्सन को सामने वाली पर्सन को अगर आपका आवाज़ सुनाई नहीं देता है, आपका आवाज़ सामने वाली पर्सन के स्मार्टफोन में नहीं जाता है, तो आप लोग इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं आज मैं आपको बताने वाला हूँ। बहुत बार ऐसा होता है कि आप लोग किसी को वीडियो कॉल करने के बाद आपका आवाज़ सामने वाली पर्सन को सुनाई नहीं देता है, ऐसे में आप लोग परेशान हो जाते हैं। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, तो इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिए। बट उससे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। तो देखिए, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको आपके स्मार्टफोन में सेटिंग ऑप्शन ओपन करना है। जैसे आप लोग सेटिंग ऑप्शन ओपन करते हैं, उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की साइड में एक ऐप्स करके ऑप्शन आपको नज़र आएगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद देखिए सबसे ऊपर एक ऑप्शन आता है ऐप मैनेजर। इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक करोगे, आपके सामने आपके स्मार्टफोन में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है और सभी यहाँ पे आपको नज़र आ जाती है। तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पे आपको चेक करना है व्हाट्सएप का पे। इसके ऊपर जैसे आप लोग क्लिक कर दिए, उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है परमिशन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं, नीचे की साइड में देखिए नॉट अलो करके एक ऑप्शन है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपको माइक्रोफोन वाला ऑप्शन दिख रहा है इसमें, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। और अगर आपका डोंट अलाउ है तो इसको आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर वाला जो ऑप्शन है अलो ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, इसके ऊपर आपको सेलेक्ट कर देना है। देन आपको सिंपली बैक करना है, प्ले स्टोर ओपन करना है। देन आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे व्हाट्सएप लिख के सर्च करते हैं, तो यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपके व्हाट्सएप में कोई अपडेट तो अवेलेबल नहीं है। अगर अपडेट अवेलेबल है तो आपको सबसे पहले व्हाट्सएप को अपडेट करना है, आपको प्रॉब्लम फिक्स हो जाए।